तुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की हमारी वीडियो है, ये हमारे पास एक एम्पलीफायर है जो कि अमूमन कंप्यूटर के साथ लगा हुआ होता है। इसमें वूफर होता है और दो एक्स्ट्रा से स्पीकर होते हैं इसके। तो ये ख़राब हो चुका है, इसका वूफर भी नहीं आवाज़ निकाल रहा और इन दोनों में से एक स्पीकर चल रहा है, वो भी बड़ी कोशिशों के बाद चल रहा है। तो हम इसको देखेंगे इसमें क्या मसला है, जो वूफर भी इसका बंद हुआ है और एक स्पीकर भी इसका ख़राब है। तो चले शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इन स्पीकरों को चेक करेंगे कि क्या ये स्पीकर ठीक है। दोनों स्पीकर, इनको चेक करने का तरीका ये है, इनकी वायरें बाहर निकालेंगे और या सबसे पहले हम इसको मीटर को चेक करेंगे। कंटिन्यूटी पे कर दिया, सुई काम कर रही है इसकी। और ये एक स्पीकर की लीड है, इसको यहाँ पर अर्थ इसका लगाना है। ये इसकी बॉडी जो है ये अर्थ है और ये इसकी पॉजिटिव है। ये सुई चल पड़ी है हमारी, इसका मतलब है कि ये स्पीकर ओके है। ये वाला स्पीकर हमारा चेक हो चुका है। इस स्पीकर की वायर हमने ये वाली चेक कर ली। अब हम करेंगे दूसरा स्पीकर, इसको अब हम चेक करेंगे उसी तरीके के साथ, इधर लगाकर नहीं जी, इसी तरीके के साथ इसको चेक करेंगे। ये नहीं चल रहा, ये स्पीकर हमारा ख़राब है। इसको हम चेक करेंगे क्या ख़राबी है इसमें। इसकी वायर, इसको खोल कर पहले चेक करेंगे। वायरें दोनों लगी हुई हैं हमारी, जी दोनों वायरें लगी हुई हैं हमारी, दोनों टांके बिल्कुल सही हैं लगे हुए, ये वायर ओके है। अब हम इस स्पीकर को खोल कर चेक करेंगे कि इसमें क्या ख़राबी है। इसको खोलने का तरीका ये है, इसको आगे से ऐसे खोल देते होते हैं, ये निकल आई। और ये देखें, ये एक वायर इसकी उतरी हुई है। हम इसको सोल्डर काविये की मदद से इसको टांका लगाएंगे। ये इसको हम टांका लगाएंगे। टांका लगाकर हमारा ये स्पीकर ओके हो जाएगा। इसको हम सोल्डर कर लेंगे। ले लीजिए, हमारा टांका लग गया। हम दूसरे टांके को भी एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये भी लूज़ था, उतरने वाला था। हम इसको भी एक बार मजबूती के साथ लगा देंगे। ले जी, हमने इसको भी मजबूती के साथ लगा लिया। हमने दोनों टांके मजबूती के साथ लगा दिए। अब हम इसको फिट कर देंगे दोबारा से। इसमें गम लगी होती है, वो गम हमारे पास अभी नहीं है। हम फ़िलहाल जो है इसको सेट करके बाद में जब इसको मुकम्मल ओके करके चलाएंगे, फिर हम इसको गम भी लगाएंगे। इसके इन हिस्सों में गम लगी होती है, ये देखिए, ये आपको नज़र आ रही होगी। ये दो टूट चुके हैं, ये जस्ट इन हिस्सों में फंसाने हैं गम लगाकर बस। और इसकी कोई फिटिंग नहीं होती, कोई इसमें स्क्रू नहीं लगा हुआ होता। ये देखें, ये निकलता नहीं, वैसे बहुत मजबूती के साथ होता है। अब हम इसके मीटर से स्पीकर को चेक करेंगे कि हमारा स्पीकर जो है वो चल पड़ा है कि नहीं चला। ये देखें जी, ये हमारा स्पीकर ओके हो चुका है। ये भी स्पीकर ओके हो गया है। ये अब हमारे दोनों स्पीकर ओके हो चुके हैं। अब हम चेक करेंगे मेन एम्पलीफायर को कि एम्पलीफायर में क्या मसला है, ये आवाज़ क्यों नहीं दे रहा। ले जी, अब हम इसकी तार लगाने लगे हैं। ये हमने एम्पलीफायर की तार लगाई, तो इसका पीछे स्विच होता है, ये स्विच लगा हुआ है इसका। ये अब ऑन करेंगे, ये ऑन हो चुका है। तो अभी कोई आवाज़ नहीं आ रही, वूफर की भी आवाज़ नहीं आ रही। यहाँ पर चेक करेंगे, बिल्कुल भी आवाज़ साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है।
हम इसको खोलेंगे, खोल कर फिर चेक करेंगे क्या मसला है इसमें। ये थोड़ी सी बीप आई है, आपको शायद के पता लग जाए, करीब करें, ये देखें। जब ये चलाते हैं तो ये वूफर में से आवाज़ नहीं आती। अब हम इसको खोल कर फिर चेक करेंगे कि वूफर की आवाज़ क्यों नहीं आ रही। नहीं जी, हमने इसको ओपन कर लिया। अब इस हिस्से को हम खोलेंगे, ये हमारा हिस्सा बाहर आ गया। हम पहले इसकी वायर उतार लेंगे ताकि कोई शॉर्ट सर्किट ना हो जाए। हम इसको निकालने के लिए ये पहले जैक जो है ये इसको रिमूव करेंगे ताकि ये हमारे हाथ में आ जाए, फिर हमें पता लगे क्या मसला है। ये देखें, ये जैक, उसके बाद ये जैक, ये जैक हमने ये सारे रिमूव कर दिए हैं। उसके बाद ये वाला जैक, ये सारे हमने जैक रिमूव कर दिए हैं। अब हम इसमें देखेंगे वूफर की तार कौन सी है। ये वाली तार हमारी जो है ये वूफर की आ रही है। ये देखें, ये वाली तार हमारी वूफर की आ रही है। अब हम इधर चेक करेंगे हमारे स्पीकरों को कौन सी वायर जा रही है। ये हमारे स्पीकर को, ये इन हिस्सा है, ऊपर वाला ये इन लिखा हुआ है, ये ऊपर वाला हिस्सा इन है, नीचे वाला हिस्सा आउट है। तो हम देखेंगे इन वाला हिस्सा, ये हमारा सारा के सारा ही लूज़ हुआ है। पहले से भी रिपेयर किसी ने किया है। ये वायर लगाकर इसको ज़रा सख्त किया हुआ था पर ये सही तरीके के साथ लगा नहीं है। और एक हिस्सा वैसे भी किसी ने बंद किया हुआ है इसका, जिसकी वजह से ये चल नहीं रहा। ये एक हिस्सा चल रहा है इसका, एक हिस्सा बंद किया हुआ है। हम अब इस हिस्से को भी ओके करेंगे। हम इसका अगला हिस्सा भी खोल लेंगे, उसी तरीके के साथ अगला हिस्सा भी खुलेगा जिस तरीके के साथ पिछला हिस्सा खुला था इसका। ये टेप चढ़ाई हुई है, हम इस टेप को रिमूव करेंगे और साथ ही ये हिस्सा हमारे हाथ में आ जाएगा। लें जी, ये ओपन हो चुका है। इसमें अब हम देखेंगे वॉल्यूम का, वॉल्यूम में मसला तो नहीं है। ये लें जी, हमने इसको रिमूव कर लिया। अब हम इसकी जो बॉडी है इसको साइड पर रख देंगे, वूफर को, और इसको खोलकर अब चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। अब हम इसका ये जो जैक है पहले नंबर पर इसको क्लियर करेंगे। ये वायरें जो हैं ये ऊट पटांग तरीके के साथ लगी हुई हैं, हम इसको मजबूती के साथ लगाएंगे। अब काविये की मदद से इनको हम रिमूव करेंगे पहले से। ये प्रिंट सारे उखड़े हुए हैं, इसको हम अच्छे तरीके के साथ लगाएंगे। ये देखें जी, ये जहाँ पर लगा हुआ था ये प्रिंट था, ये ख़त्म हुआ है। अब ये वायर जो है हमारी इस प्रिंट के साथ लगती है। अब चूँकि प्रिंट हमारा ख़राब हो चुका है, यहाँ से हम यहाँ पर अब इसको नहीं लगाएंगे, हम उसको देखेंगे कहाँ पर जा रहा है ये प्रिंट। ये इधर हम सोल्डिंग करेंगे, सोल्डिंग करके ये जो वायर उधर लगी थी हम इस प्रिंट पर लगा देंगे। अब इसमें कोई फॉल्ट नहीं है, कोई कंपोनेंट्स ख़राब नहीं है, इसमें जस्ट यही लूजिंग का फॉल्ट है। अब ये हमारी ये भी वायर लगी हुई है, ये वाली वायर भी बिल्कुल ठीक लगी हुई है, इसका प्रिंट ब्रेक नहीं है। ये चेक कर लेनी है, ये न्यूट्रल है, ये वाली अर्थिंग है हमारी। उसके बाद ये वाली वायर उतरी हुई थी जिसकी वजह से एक हिस्सा नहीं चल रहा था हमारा, नीचे वाला हिस्सा नहीं चल रहा था। अब बाहर लगा कर चेक कर लेंगे कि ये चलता है कि नहीं चलता। अब हम इसको एक बार चला कर चेक करने लगे हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। ये हमने स्पेयर स्पीकर जो है उनकी वायरें लगा दी आउट वाले हिस्से में, जहाँ पर इधर आउट लिखा हुआ है। इन पर हम देंगे ऑक्स केबल दे देंगे, मोबाइल अटैच कर देंगे या कंप्यूटर, जो भी चीज़ आपने चलानी है, एलसीडी चलानी है आपने इसके साथ। हम इसको जस्ट चेक करना है इसलिए हम मोबाइल के साथ इसको लगाएंगे। इसकी रेड और वाइट की कोई शर्त नहीं है, जहाँ मर्ज़ी जो मर्ज़ी लगा दें। ये हमने लगा दी है वायर।
अब इसके बाद हम ये जैक लगाएंगे। ये हमारे मेन जैक हैं। हम ये इसको ट्रेसेंगे। ये हमारे मेन जैक हैं वॉल्यूम के। ये जा रहे हैं जी, इनको हम ट्रेस लिया वायर को। ये 2 वायरें हैं, इसको हम एम्पलीफायर के इन हिस्से में लगाएंगे। ये उल्टे सीधे लग गए, कोई इशू नहीं। लेफ़्ट राइट स्पीकर का होता है ये, इसमें कोई इशू नहीं है। और यहाँ पर हमारी लगेगी वूफर की तार। वूफर को हमने एक बार चेक कर लेना है कि वूफर की तार यहीं पर लगेगी। नहीं, वूफर की तार हमारी यहाँ पर नहीं लगेगी। उसकी वजह क्या है, यहाँ से हमने पीछे से देख लेना है कि ये वायर कहाँ पर आ रही है। ये वायर आ रही है जस्ट सप्लाई की, सप्लाई जो बेस टोन को मिलनी है, वो ये वाली वायर है हमारी। ये वाली वायर जो है ये हमारी यहाँ पर लगेगी। ये वाली तीसरी वायर है हमारी, ये बेस टोन की सप्लाई होती है। ये वाली, ये वायर सप्लाई की है, ये इसी के साथ लगेगी। इसकी निशानी ये होगी, ये कैपेसिटर से करंट आ रहा होगा डायोड से, ये हमने चेक कर लेना है। अब हमने लगा लेनी है वूफर की तार। वूफर की तार का जैक हमारा यहाँ पर लगेगा। ये इस साइड पर हमारा जैक लग गया वूफर की तार का। और ये हमारी सप्लाई की वायर हो गई है। वूफर की तार हम एक बार चेक कर लेंगे, हमारी वूफर की तार बिल्कुल ओके लगी है। हम इसको अब एक बार चेक करेंगे। हमारे पास कंप्यूटर तो नहीं है इस वक्त, हम मोबाइल पर लगा कर चेक करेंगे। तो हमने इसकी वायरें लगा दी हैं, हम सिर्फ ये टेस्टिंग के लिए इसको अब एक बार ये स्पीकर लगा दिया हमने, स्पेयर स्पीकर, और हम इसको ऑन कर देंगे। ये ऑन हो चुका है। और इसका साउंड चेक करने के लिए हम इसको मोबाइल के साथ लगाएंगे एक बार। मध्यम सी आवाज़ आ रही है, आवाज़ जो है हमारी नहीं आ रही, ये माइनर सी आवाज़ आ रही है, ज़्यादा आवाज़ नहीं आ रही। और वूफर हमारा बिल्कुल भी नहीं चल रहा। अब हम देखते हैं इसमें क्या मसला है। अब ये बेस टोन में मसला है हमारा, क्योंकि एम्पलीफायर हमारा ओके है। हम एक बार इसकी ग्राम चेक कर लेंगे ये वाली वायर से। ये देखिए, यहाँ पर हमारी ग्राम आ रही है। अब बेस टोन में चेक करेंगे, ये आ रही है, ये हमारी ग्राम आ रही है। इसी तरीके के साथ दूसरे स्पीकर की भी हम वायर लगाएंगे, उसकी भी ग्राम चेक करते हैं। इस पे इसी के साथ लगाना, दूसरे की भी आ रही है, जबकि आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो इसका मतलब है कि ये हमारे वॉल्यूम जो हैं ये ख़राब हुए में हैं। ये अब इसको वॉल्यूम को चेंज करेंगे, हम वॉल्यूम चेंज करेंगे, फिर उसके बाद चेक करेंगे, क्योंकि हमारी ग्राम आ रही है। बल्कि हम एक बार वॉल्यूम के बगैर इसको डायरेक्ट करके चेक करेंगे कि क्या हमारी आवाज़ बनती है कि नहीं बनती। आ गई आवाज़, ये देखिए हमने ये वॉल्यूम शॉर्ट किया, आवाज़ फुल हो गई है। इसका मतलब है कि कंफर्म हो गया हमारा ये वॉल्यूम ख़राब है। हम इस वॉल्यूम को चेंज करेंगे। वॉल्यूम चेंज करने के लिए सबसे पहले हम इसकी नाभें उतारेंगे। ये इसके नीचे से हम अब इसको नट को खोल लेंगे। बाकी के नट मैंने खोल लिए हैं, ये एक आपको दिखाने के लिए नट खोला है। ये जी हमने ये बेस टोन बाहर निकाल लिया इसकी। अब हम सारे के सारे वॉल्यूम चेंज कर देंगे इसके। ये इसका बैलेंस है वॉल्यूम, ये इसका साउंड का वॉल्यूम है, ये इसकी बेस का वॉल्यूम है, और ये वूफर की है, वूफर की बेस का वॉल्यूम है। हम सब के सब चेंज कर देंगे। ये 2 वॉल्यूम हमारे मोनो वॉल्यूम है, ये दोनों
स्टीरियो वॉल्यूम है। तो चले हम इसको अब निकालते हैं बाहर। काविया हमारा गर्म ही है, हम अब इसको बाहर निकालने लगे हैं। तो फाइनली दोस्तों मैंने सारे के सारे वॉल्यूम जो है वो उतार लिए हैं, और नीचे से इसके प्रिंट की काफ़ी बुरी हालत थी। इसको हम एक बार शोल्डर जो है इस पर एक्स्ट्रा लगा हुआ उसको हम ज़ाया कर लेंगे। ये हम 4 वॉल्यूम ले आए हैं, 2 मोनो वॉल्यूम, उसके बाद ये 2 स्टीरियो वॉल्यूम, और हम मेन वॉल्यूम जो है आवाज़ वाला उसको हम गरारी वाला वॉल्यूम लगाएंगे। ये हम गरारी वाला वॉल्यूम ले आए हैं, ये हम साउंड वाली जगह पर फिट करेंगे इसको। तो चले हम उसी तरीके के साथ इसको बिठा लेंगे। अब हम चेक कर लेंगे कि हमारा साउंड वाला वॉल्यूम कहाँ पर लगा हुआ है। साउंड वाला वॉल्यूम सेकंड वाला वॉल्यूम है, मतलब कि स्टीरियो वॉल्यूम से ऊपर वाला वॉल्यूम। मोनो वॉल्यूम यहाँ पर लगेगा, इधर साउंड वाला वॉल्यूम लगेगा। तो हम अब इसको चेक कर लेंगे। ये हमारा गरारी वाला वॉल्यूम है, इसको हम इधर फिट करेंगे। जी हमारे सारे वॉल्यूम फिट हो चुके हैं। अब हम इसको एक बार ऑन करके चेक कर लेंगे। जी हमने इसको स्टार्ट कर लिया। ये देखें जी, हमारा सारा कुछ ठीक हो गया है, और ये वॉल्यूम हो गया मेन वॉल्यूम, और ये बैलेंस हो गया। ये बिल्कुल ठीक हो चुका है हमारा। अब हमने इसको चेक कर लिया, अब हम इसको फिट कर देंगे। अब हम इसको चलाकर चेक करेंगे। इसको हम ऑन कर लेते हैं। अब हम इसको चलाकर चेक करते हैं। ये अब काफ़ी आवाज़ होनी शुरू हो गई है, पहले आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। ये लेफ्ट ये राइट चल रहे हैं, सारे के सारे वॉल्यूम सही काम कर रहे हैं। ये हमारी बेस है, बेस डाउन हो गई, ये बेस ऊपर बंद हो गया, ये चल पड़ा। ले जी ये हमारा बिल्कुल ठीक हो चुका है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।